आपने भी कभी-कभी ये इस तरह के छोटे-छोटे कण जो कि पौधों से निकलते हैं, प्लांट से निकलते हैं, उसे ज़रूर देखा होगा। इसे पोलन कहते हैं। पोलन का क्या आपको पता है इसके साइड इफ़ेक्ट्स क्या होते हैं? इसका इम्पैक्ट क्या है ह्यूमन हेल्थ पे? और क्लाइमेट चेंज इसको कैसे चेंज कर रहा है? वैसे तो देखें तो एनवायरनमेंट में यह एक बहुत उपयोगी चीज़ है पोलन। पोलन की वजह से ही पोलन जो कि पौधों से निकलता है, इससे सीड डिस्पर्सल होता है और ये प्लांट रिप्रोडक्शन और फर्टिलाइजेशन में इम्पोर्टेंट है। देखिए कि प्लांट जैसे ये पोलन उड़ते हैं, ठीक है? जिसमें सीड्स होते हैं। ये सीड दूसरी जगह जाते हैं, वहाँ गिरते हैं, वहाँ न्यू प्लांट का ग्रोथ होता है। तो ये सब तो उपयोगी चीज़ है, मतलब अच्छी चीज़ है। मैं बात कर रहा हूँ इसके साइड इफ़ेक्ट, हेल्थ पे इसका क्या इम्पैक्ट हो रहा है, ठीक है? तो अगर देखें इसका साइड इफ़ेक्ट क्या है, तो ये पोलन छोटे-छोटे पार्टिकल्स होते हैं, है ना? और एक रिसर्च में पाया गया कि ये छोटे पार्टिकल्स होते हैं, ये वैसे लोगों को इम्पैक्ट कर रहे हैं जिसको कि साँस से रिलेटेड कुछ इश्यू है, जिसको अस्थमा है। तो वैसे लोगों को क्या होता है ना कि ये उसका साइड इफ़ेक्ट होता है उन लोगों पे। जैसे कि आप अगर ज़्यादा ओवर एक्सपोज़र हो जाए पोलन से, तो क्या हो सकता है कि आपका नाक बहना स्टार्ट हो जाएगा और वाटरी आइज़ हो जाता है। ऐसे कुछ लक्षण हैं। छींक ज़्यादा होता है। तो ऐसे कुछ लक्षण है, एक तरह से आपका हेल्थ ये ख़राब कर रहा है, एक तरह से एलर्जी है, ठीक है? तो जो इसका बैड इफ़ेक्ट है, ये क्लाइमेट चेंज की वज़ह से और बढ़ रहा है, ऐसा रिसर्च में पाया गया। तो ख़ासकर वेस्टर्न कंट्रीज़ में ये ज़्यादा इम्पैक्ट करता है और ये जिसका इम्यून सिस्टम कम है उसको भी ज़्यादा इम्पैक्ट करता है। दोस्तों ऐसे नॉलेज के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।